पंछियों की कुछ ऐसी डरावनी आवाजें जिन्हें आज तुम पहली बार सुनोगे, तो लाइक को सब्सक्राइब कर दो अगर आपको ये डॉग क्यूट लगा। नंबर 1, कोमो लून। इसकी आवाज को सुनकर ऐसा लगता है जैसे कोई बर्ड रात में रो रहा हो। नंबर 2, ग्रे कैट बर्ड। इसकी आवाज को सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई सायरन बज रहा हो। आपको इनमें से सबसे डेंजरस आवाज कौन सी लगी नीचे कमेंट्स में बताना।